मुझे यकीन है कि आपने न्यूज सुनी होगी। अर्थ शांत नहीं है, ये ह्यूमिंग कर रही है, क्रैक कर रही है, यहां तक कि गा भी रही है। लेकिन ये सब मिस्टीरियस आवाजें कौन कर रहा है? चलो ब्लूप से शुरू करते हैं। 1997 में साइंटिस्ट्स ने पैसिफिक ओशन में एक गहरी गड़गड़ाहट वाली आवाज रिकॉर्ड की, इतनी लाउड कि ये 5000 किलोमीटर से ज्यादा दूर तक सुनी गई। कुछ लोगों ने सोचा कि ये एक सी मॉन्स्टर था, लेकिन बाद में पता चला कि ये एक आइसबर्ग था जो टूट रहा था। नेक्स्ट अप, स्काईक्वेक्स। दुनिया भर के लोग आसमान से तेज बूम्स की आवाजें सुनने की रिपोर्ट करते हैं। कोई ठंडर नहीं, बस एक मिस्टीरियस धमाका। साइंटिस्ट सोचते हैं कि ये हवा है जो तेजी से टेम्परेचर बदलने पर एक्सप्लोड हो रही है, लेकिन कोई भी पूरी तरह से श्योर नहीं है। और क्या आपने हम के बारे में सुना है? कुछ जगहों पर लोग एक धीमी लगातार बजने वाली आवाज सुनते हैं, दिन और रात। इसे केवल कुछ ही लोग सुन सकते हैं और इसका सोर्स अभी भी एक मिस्ट्री है। ओशन की गहराई से लेकर ऊपर आसमान तक अर्थ की अजीब आवाजें ह्यू में गैस करने पर मजबूर करती हैं। आप सबसे पहले कौन सी मिस्ट्री सॉल्व करना चाहेंगे? ह्यू में कमेंट्स में बताएं।